इंदू प्लीज़ पिक अप द फोन। इंदू मेरी जान आई लव यू, प्लीज़ पिक अप द फोन। इंदू जी कोई आपको दिल से याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, हाउ आर यू, कैसी हैं इंदू? तो पहले कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, डन लिख दीजिएगा, क्योंकि मुझे कमेंट मिला था इंदू नाम की रिंगटोन लेकर आऊँ। तो आज की इस वीडियो में लेकर आ गया हूँ इंदू नाम के स्पेलिंग भी आपको सुनाता हूँ कि कैसे स्पेलिंग इसको लिखते हैं। INDU इंदू। अच्छा जी, आपने क्या करना है, अगर आप अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से अपने स्पेलिंग अच्छे से लिख दें, मैं आपको भी रिवाइज कर दूँगा वीडियो में।